बारिश, खराब मौसम के चलते लोगों को कई तरह की बीमारियां अपनी चपेट में ले लेती हैं। खास तौर से खांसी और जुकाम ने ज्यादातर लोगों को परेशान किया हुआ है। आयुर्वेद के अनुसार खांसी वात, पित्त और कफ के असंतुलन के कारण होती है। अस्वस्थ भोजन एवं अनियमित जीवन शैली के कारण शरीर में वात एवं कफ दोष होने लगते हैं, जिससे खांसी जुकाम हो जाते हैं। कल्पामृत पेश करते हैं किसी भी प्रकार की खांसी का आयुर्वेदिक विकल्प, कल्पामृत कॉफ सिरप, इफेक्टिव इन ऑल टाइप्स ऑफ कॉफ। कल्पामृत कॉफ सिरप में तुलसी, मुलेठी, तेज पत्ता, दालचीनी, सफेद बासा, काला बासा, कंटकारी, बनफशा, हल्दी, सौंठ, छोटी पिप्पल जैसे पौष्टिक तत्व हैं जो शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाते हैं और किसी भी प्रकार की खांसी को दूर करने में मदद करते हैं। अगर आपको कफ वाली खांसी है तो कल्पामृत कॉफ सिरप कफ को दूर करने में मदद करती है और चिपचिपे बलगम को ढीला करती है, जिससे खांसी में राहत मिलती है। इसके सेवन से सूखी खांसी, काली खांसी, दमा, एलर्जी ब्रोंकाइटिस, संक्रामक ब्रोंकाइटिस, ग्रसनी शोथ निमोनिया, तीव्र ब्रोंकाइटिस, श्वास लेने में कठिनाई, श्वास नलिका में कफ आदि में लाभ होता है। इसके अलावा ये गले में अंदर की ओर होने वाली सूजन को दूर करने में भी काफी फायदेमंद है। किसी भी प्रकार की खांसी के लिए कल्पामृत कॉफ सिरप एक रामबाण है। कल्पामृत कॉफ सिरप 100% नेचुरल प्रोडक्ट है जो ISO 9001:2015, GMP तथा HACCP सर्टिफाइड है। कल्पामृत कॉफ सिरप को 5 ml दिन में 2 से 3 बार लें और पाएं संक्रमण रहित तथा रोग मुक्त जीवन।